आखिर तुम मुझे छोड़ क्यों नहीं देते? यह लो काजल, मैंने खुद ही मार लिया, तुम तो यही चाहती हो ना। चलो बेटा, अब हम इस गाँव में नहीं रहेंगे। अरे यह क्या, यह टोकरी तो बिल्कुल टूट गया। चलो जाने से पहले मैं अपने बच्चे के लिए एक जल्दी से साइकिल बना लेता हूँ। यार मैंने सोचा था कि मैं अपनी दूसरी शादी कर लेता हूँ, तब मैं अपने बच्चे की परवरिश अच्छी तरीके से कर पाऊंगा। लेकिन यार यह लड़की तो बहुत ज्यादा घमंडी निकली, ना है इसको अपने बच्चे की फिक्र, ना है इसको अपने पति की फिक्र। लेकिन अब तो मैंने सोच लिया कि मैं इस गाँव में रहूंगा ही नहीं, इसीलिए दोस्तों मैं अपने बच्चे को लेकर कहीं दूर चला जाऊंगा। लेकिन दोस्तों मैं आपसे बस एक बात कहना चाहता हूँ कि आप इस प्यारे पापा के लिए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बस एक क्लिक ही तो करना है। अरे वाह मेरे बेटे, यह देख तेरा साइकिल बन गया, चलो हम यहाँ से चलते हैं।